السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو، دوستو اور بزرگو، روزہ اس کا نتیجہ ہے تقویٰ. یہ اللہ نے ہمیں جو روزہ دیا ہے، ہر عمل کا ایک نتیجہ ہے. جیسے نماز، تو نماز کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ نماز گناہوں سے روکے گی. حج کا نتیجہ یہ ہے کہ حاجی جو ہے وہ فقیر نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ اللہ اسے غنی رکھے گا. تو روزہ اس کا کیا نتیجہ ہے؟ کہ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ اسے تقویٰ دے گا. حشر کے میدان میں جب آدمی اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، تو کوئی معاملہ آئے گا کسی کا، تو اللہ اس کی نیکیاں اس کو دیں گے. یہ اللہ کا قانون ہے، چکانے کے لیے، انصاف کرنے کے لیے آپس میں. تو اللہ نماز کی نیکی دیں گے، قرآن پڑھنے کی نیکی بھی دے دیں گے، حج کی نیکی بھی دے دیں گے، عمرہ کیا ہے وہ نیکی بھی اٹھا کے دے دیں گے، تراوی پڑی ہے وہ نیکی بھی اٹھا کے دے دیں گے. لیکن روزہ والی نیکی اللہ نہیں دیں گے. اللہ کہیں گے روزہ والی نیکی یہ تو میری ہے، میں کیوں دوں؟ روزہ تو میرے لیے. سارے نیکیاں اٹھا کے دے دیں گے سامنے والے کو سیٹلمنٹ کرنے کے لیے. جب ساری نیکیاں ختم ہو گئی، فرشتے کہیں گے اللہ پاک روزے بھی رکھے تھے اس نے، وہ دے دو اس کے. میں کہا اللہ روزہ والے نہیں دیتا، یہ تو میرے لیے. یہ اتنی بڑی چیز ہے روزہ، کہ اللہ اسے اپنے پاس پوٹلی میں رکھیں گے. نہیں کہ یہ میرے لیے، یہ میں نہیں دیتا. تو روزہ اب کچھ ہی دن رہ گئے ہیں. ایام معدودات تو قرآن شریف میں کہا ہی گیا ہے کہ کچھ دن ہیں. کچھ پتہ نہیں آئندہ سال کے مہینہ ہمیں ملتا ہے کہ نہیں ملتا، کچھ نہیں کہہ سکتے. گزشتہ سال اسی مجلس میں، اسی قسم کے مجلسوں میں، انہی دنوں میں کئی آپ کے پہچاننے والے تھے، آج وہ قبروں میں ہیں. آج اللہ نے ہمیں وقت دیا ہے، اس لیے آدمی اس کی قدر کرے. اور ہمارے روزے تو بہت آسان ہیں، پچھلی امتوں کے روزے تو بہت مشکل ہوتے تھے. بلکہ ہماری شریعت میں بھی شروع شروع میں روزہ بہت مشکل ہوتا تھا، مدینہ منورہ پہنچنے تک. بعد میں جو ہے کچھ قصے ایسے ہوئے جس کی وجہ سے روزے میں آسانیاں ہوئیں. ورنہ روزہ ایسا ہوتا تھا کہ سورج غروب ہوا، اور سورج غروب ہونے کے بعد عشاء سے پہلے پہلے اگر کسی کی جیسے آنکھ لگ گئی، کوئی سو گیا،
तो वो उसकी सहरी हो गई, दूसरा रोजा शुरू हो गया। ये था हमारी शरीर में भी यही था कि सूरज गुरुब हुआ तो जाहिर बात है कि आदमी रोजा इफ्तार करेगा करेगा, लेकिन अगर सो गया, झोंका ले लिया ही, वो झोंका वो सहरी, अब दूसरा रोजा कंटिन्यूस करो। तो एक सहाबी थे देहात के रहने वाले और बागात में काम करते थे जैसे मजदूर आदमी होता है, तो वो बेचारे पूरा दिन रोजे की हालत में काम करते करते असर के वक्त घर पहुंचे, वो बहुत थक गए, बहुत थक गए। घर पर आकर बीवी से कहा, कर मेरे लिए कुछ इफ्तारी का इंतजाम कर। तो बीवी ने कहा कि घर में तो कोई चीज़ है नहीं इफ्तारी की, मैं मदीना मुनव्वरा में जाती हूँ, कहीं से तेरे लिए रोजे का इफ्तारी का इंतजाम करके लाई। अब वहाँ अजान हो गई, एक दो जो खजूरें थी वो खजूरें इन्होंने खा ली, तो इफ्तार तो हो गया। लेकिन चूंकि थके हुए थे, बीवी जो वो ढूंढने निकली कोई चीज़, तो कहीं से मैं किसी के घर से कोई चीज़ लाऊं, बहुत थका हुआ है मेरा शोहर, और यहाँ जो है इफ्तारी हो गई, ये भी थके हुए थे साहबी, वो बीवी के इंतज़ार में जो है खर्राटे लेने लगे। बीवी आई, ये तो सोए हुए थे, तो बीवी ने आते ही कहा, अरे हलकता हलकता, तू हलाक हो गया, तेरी तो सहरी हो गई, रोजा शुरू हो गया दूसरा, अभी तो पानी भी नहीं पिया है बराबर। ये मदीना में किस्सा हुआ, तेरा रोजा शुरू हो गया, अब इनकी आंख खुली, उन्होंने कहा हो वैसे ही भूख थी और ये तो दूसरा रोजा शुरू हो गया, अब शरीफ थी। ये मदीना मुनव्वरा की जिंदगी का किस्सा है, तो रोजा शुरू हो गया। अब वो रोजा ऐसा शुरू हो गया कि बीवी के साथ सोबत नहीं कर सकते, कुछ नहीं, पाबंदियां पानी की, खाने की, पीने की। अब इनका कंटिन्यू दो दिन का रोजा हो गया, पहला दिन था ही, दूसरा शुरू हो गया। दूसरे दिन ये जोहर की नमाज में जो मस्जिद नबी में आए तो सफ में खड़े हुए थे, धड़ाम से गिरे। साहबा ने उनको लिया, संभाला, आपने पूछा भी क्या हुआ, तो फिर उनकी बीवी ने कहा कि हजरत ये कंटिन्यूस रोजा है इनका, मैं इनके लिए इफ्तारी लेने गई, कहीं से कुछ ले आऊं, और ये सो गए, तो उनका रोजा फिर से भूख तो थी और दूसरा रोजा शुरू हो गया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह मेरी उम्मत के लिए आसानियां कर। फिर कुरान की आयतें नाजिल हुई कि कोई बात नहीं, तुम जो है सूरज गुरूब होने के बाद सुबह सादिक तक खा सकते हो, बीवी के पास जा सकते हो, पानी पी सकते हो, जो तुम्हें करना है सुबह सादिक तक रोजे को बढ़ा दिया, खाओ पियो सो बीवी के पास जाओ ये करो। फिर आयत नाजिल हुई, हत्ता तबयन लकुम अल-खैत अल-अबयद मिन अल-खैत अल-अस्वद मिन अल-फजर थुम्मा अतिमु अस-सियाम इला अल-लैल। ये आयत बाद में नाजिल हुई कि अल्लाह ने हमारे लिए आसानियाँ कर दी, लेकिन आज आसानियों के बाद भी आदमी गफलत बरतता है। हमारे यहाँ जब नोटबंदी का किस्सा हुआ हिंदुस्तान में, तो चार चार हजार रुपये के लिए, पाँच पाँच हजार रुपये के लिए सुबह से लेकर शाम तक नोटें बदलने के लिए लाइन में खड़ा रहता था मुसलमान, भूखा पिया था। चार हजार पाँच हजार नोट बदलने के लिए खड़ा हुआ है वो बर्दाश्त कर लेता था, लेकिन तरावी में खड़ा होना ये मुसलमान के लिए भारी पड़ता है कि तरावी के लिए खड़ा होना, ये कहा कौन सी मस्जिद से तरावी जल्दी हुई, ये हिसाब किताब लगाता है। फिर पूछता है कि आठ रकात पढ़ूं, दस पढ़ूं, बारह पढ़ूं, सोलह पढ़ूं, बीस पढ़ूं, ये सवालात वो लोग करते हैं जिनको तरावी नहीं पढ़नी होती।
कि हुजूर ने कितनी बड़ी दी। अरे तुझे क्या फिक्र है हुजूर ने कितनी बड़ी दी, तुझे क्या फिक्र है, तू खाली 20 पढ़ ले भाई। तो मैं ये कहता हूँ कि 8 पढ़े अल्लाह उसकी भी कबूल करे, 12 पढ़े अल्लाह उसकी भी कबूल करे, 16 पढ़े अल्लाह उसकी भी कबूल करे, और 20 पढ़े अल्लाह उसकी भी कबूल करे। बस इतना है कि जो आदमी 20 रकात पढ़ेगा वो सारी हदीस ऊपर उसका अमल हो जाएगा, 8 पढ़ेगा तो सारी हदीस ऊपर अमल नहीं होगा, 12 पढ़ेगा तो सारी हदीस ऊपर अमल नहीं होगा, कुछ हदीसें छूट जाएंगी। इसलिए खुलासा कलाम ये है कि भाई अल्लाह की तरफ रुजू करो और अल्लाह से तकवा मांगो, जो बहुत बड़ा देने वाला है उसको कदर है। ये रातें कुछ ही रह गई, कुछ ही दिन रह गए, कुछ ही रातें रह गई, थोड़े दिनों के बाद ऐलान होगा कि साहब जो है ये शव्वाल का चांद हो गया। दूसरी एक बात मैं बता दूं, ये हमारे यहाँ जो मशहूर है जुमतुल विदा, तो रमज़ान का आखिरी जुमा विदाई जुमा, इसके अंदर फला आयत पढ़ लो ये होगा, फला नफले पढ़ो, ये सब झूठी बातें, सब झूठी। हमारे यहाँ जो है झूठ को रिवाज दो तो बहुत जल्दी रिवाज हो जाएगा, सच बात जल्दी नहीं चलती। विदाई जुमा अरे विदाई जुमा तो वो तो है ही, लेकिन उसके ऊपर खास फजीलत है, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई बात कही है, या सलफ सालहीन ने कोई बात कही है, कुछ भी नहीं। व्हाट्सएप की दुनिया जो जो फैला दे, नीचे लिख देगा बुखारी, अरे बुखारी में है भी कि नहीं है, लिखने तो कुछ भी लिख दो तुम। इसलिए ये कोई फजीलत नहीं है कि भाई विदाई जुमा में ये रकात पढ़ लो और ये कर लो और वो कर लो, कुछ नहीं। बस इतना है भाई ये विदाई जुमा है, कुछ पता नहीं आइंदा साल हमें जुमा मिलता है कि नहीं मिलता। आदमी इसकी कदर करे, इन रातों की कदर करे। आज रात आपके यहाँ इंशाल्लाह कुरान शरीफ का ख़त्म भी होगा इंशाल्लाह, इसी मस्जिद में दुआ भी होगी इंशाल्लाह, ख़त्म कुरान पर दुआ कबूल होती है, ये तो सही से हदीसों में सही से चीज़ें हैं। लेकिन आपको मैं आज एक हदिया देना चाहता हूँ, एक हदिया अभी दूंगा इंशाल्लाह, एक हदिया रात को दे दूंगा इंशाल्लाह, तो दो हदिये हो जाएंगे मेरी तरफ से, ठीक है। एक हदिया अभी दे देता हूँ और एक हदिया इंशाल्लाह रात को दे दूंगा, बराबर है इंशाल्लाह। एक मरतबा हज़रत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा को हज़रत अली ने कहा, ये अली पर मुझे किस्सा याद आया, मैंने कहा अली कई हज़रत अली कई जो है मैं हदिया दे दूँ, तो हज़रत अली ने कहा कि फातिमा घर में जो है कुछ थोड़ी तंगी है, परेशानी है, तो मेरी राय ये है कि मुझे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर कुछ मांगते हुए शर्म आती है, दामाद हूँ, लेकिन अगर तुम चली जाओ और कुछ मांग लो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कुछ बकरियाँ वगैरह दे देंगे, कुछ ऊँट दे देंगे, कुछ दिरहम दे देंगे, अपना घर का जरा खर्चा चले। तो हज़रत फातिमा ने कहा ठीक है। आई हज़रत फातिमा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा, अच्छा खुदा की शान, जब वो आई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब में उम्मे अयमन बैठी हुई थी। ये उम्मे अयमन बहुत बूढ़ी औरत थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका उनका बहुत ख्याल रखते थे। आप कहते थे कि उम्मे अयमन से मुझे मेरी माँ का प्यार मिलता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचपन में रखा भी था उम्मे अयमन ने अपने पास, पाला पोसा बड़ा किया, ये बूढ़ी औरत थी। तो रिवायतों में ये है कि हज़रत फातिमा ने आकर दरवाज़ा खटखटाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे अयमन से कहा, अरे उम्मे अयमन ये दरवाज़ा मुझे ऐसा लग रहा है फातिमा आई है। बात लोग ज़्यादा तो ना घंटी मारने की, कोई एक घंटे मारेगा तो कहा फला लड़का है, कोई टन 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 करेगा तो कहा फला लड़का है, कोई जहाँ घंटी मारने के साथ दरवाजे में खटखट करेगा ये फला है, आदत पता होती है। तो हज़रत
फातिमा के भी एक दरवाजा खटखटाने की एक स्टाइल थी, एक तरतीब थी, तो उसे समझ जाते थे कि हाँ ये फातिमा आई है। जो सलाह सलम ने कहा उम्मे ऐमन फातिमा आई है ऐसा लग रहा है मुझे, लेकिन ये वक्त तो आने का नहीं है उसका, आमतौर से ये वक्त आती नहीं है, ये क्यों आई है, दरवाज़ा खोलो। ये दरवाज़ा खोला तो हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सामने खड़ी थी, बैठी। क्यों आई हो बेटा? अब्बू बकरियां लेने आई हूँ, कुछ पांच छह बकरियां मुझे मिल जाए तो दूध भी पियेंगे, कुछ काम भी घर का हो जाएगा वगैरह वगैरह। तो आपने जवाब दिया, फातिमा अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें पांच बकरियां दे दूं, और अगर तुम कहो तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे पांच जुमले सिखाए हैं वो जुमले सिखा दूं। तो हज़रत फातिमा ने जवाब दिया, हज़रत फिर तो बकरियां नहीं चाहिए, वो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जो आपको पांच जुमले सिखाए वो मुझे सिखा दीजिए आप। आज का मुसलमान होता तो क्या कहता, पांच बकरियां भी दे दीजिए जुमले भी सिखा दीजिए, दोनों हाथ में लड्डू। हज़रत फातिमा ने कहा कि ना मुझे आप जो है पांच जुमले सिखा दीजिए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देख फातिमा जिब्रील ने मुझे सिखाए। क्या मतलब? अल्लाह ने जिब्रील को सिखाए, जिब्रील ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा को सिखाए, हज़रत फातिमा ने हज़रत अली को सिखाए, हज़रत अली से दूसरे लोगों ने सीखे, किताबों में आए। मैंने मेरी किताब बिखरे मोती जिल्द एक सफ़ा 15 पर यह किस्सा लिखा, अब मैं आपको सिखा रहा हूँ। गोया कि ये वजीफा अरशी है, फर्शी नहीं है, अर्श से आया है कि तुम्हें पांच जुमले में सिखा रहा हूँ फातिमा जो मुझे जिब्रील ने सिखाए हैं, तू इसे पढ़ती रहेगी तो तेरी दुनिया भी संवर जाएगी, दीन भी संवर जाएगा। बताओ आपको सिखा दूँ भाई? नंबर एक, या अव्वल अल अव्वलीन। नंबर दो, या आखिर अल आखिरीन। नंबर तीन, या राहिम अल मसाकीन। नंबर चार, या ज़ल कुव्वतिल मतीन। नंबर पाँच, या अरहमर राहिमीन। इसमें बहुत जान है, बहुत राज है ये जुमलों के अंदर, कि अल्लाह सिखा रहे हैं जिब्रील को, जिब्रील सिखा रहे हैं हुजूर को, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा रहे हैं हज़रत फातिमा को, हज़रत फातिमा सिखा रही हैं हज़रत अली को। हज़रत अली ने कहा बहुत अच्छा किया तूने, बकरियाँ तो ख़त्म हो जाती लेकिन ये अरशी वजीफा मिल गया, तो आज मेरी तरफ से आपको ये हदिया है, इसे पकड़ लो। जब भी दुआ शुरू करो ये जुमले के साथ शुरू करो, अल्लाह दुआ पूरी करे, कबूल करेगा। जब भी काय कहीं का बटके ये पांच जुमले याद कर लो, ये पढ़ो मेरे साथ, या अव्वल अल अव्वलीन, या आखिर अल आखिरीन, या राहिम अल मसाकीन, या ज़ल कुव्वतिल मतीन, या अरहमर राहिमीन। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये जुमले सिखाए थे। कहा था कि जब भी तेरा काम अटके ये जुमले कह देना, अल्लाह तो अल्लाह से मांगना, अल्लाह तेरी ज़रूर पूरी करेगा। तो हज़रत अली कहने लगे वाह वाह कितनी अच्छी बीवी कि दुनिया और आखिरत की भलाई लेकर आ गई, इसे सीख लो। ये मैंने बम्बई में बयान में भी कहा है, एक्स्ट्रा सबक भी मैंने कहा है, इसके इमेजेस भी मैंने भेज दिया है व्हाट्सएप के ऊपर। आज का सबक तो तुम्हारे सूरत में पहुंचता होगा भाई। अरे बताओ सूरत में पहुंचता है कि नहीं पहुंचता? अमेरिका में तो पहुंचता है, पता नहीं सूरत में पहुंचता है कि नहीं पहुंचता, पहुंचता ही होगा कहीं ना कहीं से इंशाल्लाह। तो मैंने सारी इमेजेस वगैरह डाल दिए और हवाला भी डाल दिया है, कोई बात बगैर हवाले के आगे मत बढ़ाओ। कोई मौलवी साहब भी कोई बात आपको अच्छी लगे
तो ये नहीं कि बस आगे बढ़ा दिया ना, देख लो हवाला कौन सी किताब में है, बात ये ज़रूरी है। तो मैंने मेरी किताब का हवाला दिया, मेरी किताब का हवाला भी काफ़ी नहीं है भाई, मैंने लिखी है लेकिन उसके अंदर मैंने ऊपर की किताबों के हवाले दिए। ऊपर की किताबों तक आपका पहुँचना मुश्किल है, मेरी किताब तक पहुँचना आसान है। नहीं दूसरे मोर्चे तक तो आपका पहुँचना आसान है, लेकिन जो ऊपर की किताबें हैं वहाँ तक तो आप नहीं पहुँच सकते। इसके लिए अच्छा यही है कि दूसरे मोती में ही देख लो, उसके अंदर ऊपर का हवाला भी देख लो कि ऊपर कौन सी किताब से मैंने लिया है। तो ये मेरी तरफ से आज विदाई जुमा में आपके लिए हदिया है, इसे मजबूती से थाम लो, अपने बीवी बच्चों को भी इसे सिखा लो, इधर उधर की बातें सिखाओ, इससे अच्छा ये बात सिखाओ। दूसरी अहम बात ये कि इस महीने में जब ये महीना रुखसत होता है तो अल्लाह की रहमत को बहुत जोश आता है, चलते चलते अल्लाह ताला कई लोगों के गुनाहों को माफ़ कर देता है, कई लोगों को माफ़ जाओ जल। तो ये आशरा जो गुजर रहा है ये जहन्नम से आज़ादी का आशरा है। आदमी अल्लाह ताला से कहता रहे कि अल्लाह मेरे बदन पर तू जहन्नम की आग को हराम करार दे दे, अल्लाहुम्मा जअलना मिन अतकाइका मिन النار। ये आदमी बार बार दुआ मांगता रहे, मांगोगे इंशाल्लाह भाई, और आज रात को इंशाल्लाह मजीद एक दो बातें और बता देंगे इंशाल्लाह, और रात को कुरान शरीफ का ख़त्म है तो यहाँ वाले तो आएंगे आएंगे, दूसरों को भी लाने की कोशिश करना है इंशाल्लाह, जो आ जाएगा कुरान के ख़त्म में शरीक हो जाएगा इंशाल्लाह। बम्बई में हमारे यहाँ रात ख़त्म हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ा मजमा था अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी बड़ा सा भरा हुआ रोड वगैरह सब चुक, वहाँ का हर साल का मामूल है, यहाँ हर साल का मामूल नहीं है। हमने वादा किया था, अल्लाह ने हिम्मत दे दी कि हम यहाँ आ गए। बस ये क्या चलते चलते जिस दिन गुजर रहे हैं तो इसमें ईद के आने की खुशी भी हो और रमज़ान के जाने का गम भी हो कि मुबारक मेहमान आया था, ये मेहमान रुखसत हो रहा है, कहीं अशर का मैदान में ये न कह दिया जाए, कहीं अशर के मैदान में अल्लाह कहीं खुदा न खास्ता ये न कह दे कि सिवाय भूख और प्यास के तुम मेरे पास कुछ भी नहीं लाए, कि खाली तुम्हें भूख प्यास लगी मिली और कुछ नहीं, मेरे लिए तुमने रोज़ा नहीं रखा था। इसके लिए अब इन रातों की दिनों की कदर करे आदमी, अल्लाह ताला हम सबको कदर करने की अमल करने की तौफीक अता फरमाए।